डॉक्टर रजनीकांत के द्वारा ट्रीटमेंट किया हुआ कुछ वीडियो हमारे पास है। हमको ऐसा लगता है कि आप देखेंगे तो शायद ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि कायरोप्रैक्टिक क्या है। तो हम चाहेंगे कि सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। अभी आप इस वीडियो में देख रहे हैं, एक यूके की महिला हमारे से इलाज के लिए आती है और अपने प्रॉब्लम के बारे में बताती है, जो मैं इनको सीधे लेटा करके इनको नेक के अराउंड जो वर्टिब्रा है, जो मसल्स है, अपनी अंगुलियों से चेक करते हुए C1 से लेकर के, क्योंकि उनका कंप्लेन था कि पूरे नेक और बैक में मुझे पेन होता है। पहले सीधे लेटा करके चेक करने के बाद मैं उनको उल्टा लेटा करके थोड़ा अपने हाथों के फिंगर से सारा वर्टिब्रा जो उनका है वो मैं चेक कर रहा हूँ। अभी नेक से नीचे जाते हुए कैसे क्या प्रॉब्लम है, क्या सबलक्सेशन, कहाँ उनकी हड्डियाँ दब रही है, कहाँ गैप स्पेस ज़्यादा है, कहाँ गैप स्पेस कम है। सारे टच करने के बाद मुझे कि जैसा फील हुआ नेक पेन का काफ़ी स्टिफनेस, और मैं हाथों को आप देख सकते हैं, हाथों को प्रेस करके, और मैं थोड़ा सा जर्की मोमेंट ये थोड़ा मैं दिया और इनको नेक के मसल्स और बोन को थोड़ा रीअलाइनमेंट किया। दोनों साइड से करने के बाद थोड़ा इनका बैक, जिसको हम लोग थोरेसिक और डोर्सल एरिया भी बोलते हैं, थोड़ा इसको प्रेस करते हुए बॉडी को अचानक थोड़ा फोर्स अप्लाई करते हुए, और ये मैंने इसको एडजस्ट किया। इसके बाद इसी के थ्रू नीचे बढ़ते हुए आप देख रहे होंगे, इनको वन साइड लेटा करके मैं थोड़ा बॉडी को आगे खींचते हुए, ये कायरोप्रैक्टिक टेक्निक है जिससे मैं बोन को अलाइनमेंट में ला रहा हूँ, दोनों हाथों को जोड़ करके इनको ये पोजिशनिंग करके अच्छे से। उसके बाद मैं इनको सांस लेने के लिए बोलता हूँ और सांस छोड़ने के लिए, और ये कमर पे आप देखें एक जोर, जिसके बाद हड्डियों की आवाज़। इसके बाद इनकी पोजीशनिंग चेंज करने के लिए बोलता हूँ मैं। फिर दोबारा इस तरफ भी सेम एडजस्टमेंट। ये एडजस्टमेंट बेसिकली कमर के लिए होता है, जो ये बैक पेन से काफ़ी टाइम से पीड़ित थी, और ये बैक बोन का एडजस्टमेंट है इनका, लाइक ए लंबर रीजन, जिसको हम लोग लंबर बोलते हैं। फिर से वही एडजस्टमेंट, सांस लेना और सांस छोड़ना, और ये छोटा सा फोर्स अप्लाई, और ये बोन को रीसेट करते हुए फिर इनको स्ट्रेट लेटा करके अपर सर्वाइकल थोड़ा उसको जस्ट लाइक मोबिलाइजेशन, और ये अपर सर्वाइकल को रिलीज करते हुए जो इनको काफ़ी अच्छा लग रहा है दोनों साइड। ओके, हम देख रहे हैं, और ये जो हमारा जो डायग्नोस होता है, ये पर्टिकुलर अभी इनके हम दोनों पैरों को देख सकते हैं राइट और लेफ्ट जो है अप्रॉक्स 1 इंच का डिफरेंट है, छोटा है। ये होता क्या है, पेल्विस अपसेट हो जाता है, उसके कारण छोटा बड़ा था। अभी मैं इसको पैरों को जर्की मोमेंट झटका दे करके और मैं इसको रिसेट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये रिसेट करने के बाद मैं अब इसको थोड़ा मेजर करूँगा, और आप देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल हो गया है। इससे ये होता है कि इनकी जो कमर की हड्डियाँ जो थोड़ी टेढ़ी हो रही थी, अभी वो मैंने उसको सही किया, और ये सारे फिंगर भी मैंने क्रैक किया ताकि थोड़ा रिलैक्सेशन मिले इनको। और ये एंकल जॉइंट को थोड़ा अलाइनमेंट करते हुए बोन एडजस्टमेंट चारों तरफ से देख सकते थे हम लोग। और ये सेकंड लेग का, राइट लेग का सेम वही एडजस्टमेंट एंकल के लिए,
और ये नी एडजस्टमेंट, घुटने में दर्द भी आ रहा था इनको, उसका लिए मैंने ये एडजस्टमेंट किया। साइड रोटेशन बाय टिबिया एंड फिबुला, लूज लूज, कीप इट अप लूज। और इनका घुटना एडजस्टमेंट करने के बाद ये सेकंड लेग का, राइट लेग का भी सेम वही, घुटने को सेट करते हुए। ये थोड़ा हिप जॉइंट का एडजस्टमेंट, क्योंकि उनका कंप्लेन था कि समटाइम हिप पेन आता है, ये हिप जॉइंट का एडजस्टमेंट। और ये देख सकते हैं आप, ये एडजस्टमेंट कितना स्मूथली और इजी हो रहा है। ये सेकंड हिप एडजस्टमेंट। इनको ये भी कंप्लेन था कि मुझे कभी कभी शोल्डर पेन भी होता है, इसके लिए मैंने इनको बैठाया, मैं इनसे पूछा। और ये शोल्डर एडजस्टमेंट, थोड़ा पेन के साथ साथ रिलैक्सेशन और चेहरे पे स्माइल देख सकते हैं आप। ये एल्बो रेस्ट और ये फिंगर, सेम वही प्रोसेस। अब इनसे मैंने पूछा, थोड़ा इनको काफ़ी अच्छा लग रहा था, लेकिन फिर भी इनका कंप्लेन था कि थोड़ा हेडेक सा होता है। ये हेडेक के लिए थोड़ा ऑसिपिटल बोन मैंने एडजस्ट किया, जिसको हम लोग एटलस और अपर सर्वाइकल भी बोलते हैं। ये दोनों साइड से एडजस्ट करके बैलेंस करते हैं हम लोग। नेक एक्सटेंशन, ये थोड़ा सा हल्का सा नेक का बैक साइड रोटेशन। जस्ट वॉक फॉर 1 मिनट। थोड़ा वॉक करने के लिए बोला मैं उनको कि घूम करके देखिए। घूम करके देख रही थी, काफ़ी वो खुश लग रही थी, काफ़ी वो रिलैक्स फील कर रही थी। और थोड़ा ये लास्ट का एडजस्टमेंट, लाइक इसको हम लोग डीकम्प्रेस कहते हैं। इसमें सारी हड्डियाँ जो होती है कमर की, स्पाइनल कॉर्ड की, वो आपस में सारी स्ट्रेच हो जाती है और पेशेंट काफ़ी रिलैक्स फील करता है, जो आप इसके बाद देखेंगे। इनको अपने बॉडी पे लेते हुए सांस लेकर के सांस छोड़ने के लिए बोला, और ये थोड़ा सा जर। और ये देखिए इनके चेहरे पे स्माइल देख सकते हैं, ये कितनी खुश है और एक्साइटेड है। ये बता भी रही है कि सारा कट करके मुझे खुला, और ये धन्यवाद देती हुई। We have a guest. Her name is Anna. You're from? UK. Okay. So you came for osteopathic training. Yes. Okay. How you felt Amazing. meeting Dr. Rajnish Khan? Oh, it was amazing. नमस्ते, मैं पंकज हूँ और मुझे इस हालात में देख रहे हैं क्योंकि मैं रजनीश जी के पास खड़ा हूँ। कमाल के काइरोप्रैक्टर हैं और पिछला 2 सीटिंग हमने खुद की है, क्योंकि हम लोग एक्शन स्टंट करते रहते हैं, तो कभी इधर चोट कभी इधर मोच। तो शुक्रिया सर, आप काइरोप्रैक्टर मतलब प्रैक्टिस के थ्रू बहुत बड़ी सेवा भी कर रहे हैं, तो बड़ा काम कर रहे हैं। इवन हमारे ससुर जी भी प्रसन्न हो गए, उनका शोल्डर आज ठीक हो गया। तो थैंक यू सो मच रजनीश जी, और आपके देखने वाले सबको मेरा नमस्ते। आपका एडजस्टमेंट पूरा फुल बॉडी हो रहा है। आज बहुत तोड़ हुआ मेरा। नहीं, वैसा सारा सही जाएगा। हाँ, तो बस कभी भी कोई लगा तो जरूर सर से मिलूंगी और सर से थेरेपी लूंगी, और बहुत अच्छा लगा। और मैं आप सबसे भी रिक्वेस्ट करूंगी, अगर किसी को भी कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज आइए सर के पास, बहुत अच्छी थेरेपी देते हैं एंड आप लोग बहुत अच्छा रिलीफ फील करेंगे। नमस्कार, प्रणाम। मैं किशोर लाला। तो मेरे जीवन में आज तक मेरा हड्डी इतना नहीं बजा था, जबकि बहुत सारी पेन थी। मैं यहाँ था और यहाँ था, तो वो अभी 1 मिनट के अंदर मैंने दर्द खत्म करने वाला मैं अभी तक दवा खाया था, लेकिन हाथ से ट्रीटमेंट मुझे नहीं मिला था। बट आज डॉक्टर साहब के ट्रीटमेंट कुछ रिलैक्सन, क्योंकि हम लोग जिम वगैरह करते हैं तो डंबल इधर उधर हो जाता है, उसकी वजह से बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो थेरेपी लेना पड़ता है। बट उससे कुछ रिलैक्स होता नहीं है और फिर वो जगह पे ही आ जाता है, क्योंकि अभी बहुत रिलैक्स महसूस कर रहा हूँ मैं।